تفرأ قلوب العارفين بمعرفته وأثبت أفعال أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بالآية علي النبي المؤمنين عليه السلام. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. وعلى روحه ونفسه وصاحبه ومسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى المعالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال علي عليه الصلاة والسلام أنصف الله وأنصف الناس من نفسك ومن خاصتك ورعيتك. صلى الله على محمد وعلى آله. دانے گرامی ہمارا موضوع عہد نامہ مولا کائنات نے جو حضرت مالک اشتر کے نام عہد نامہ لکھا تھا وہ ہمارا موضوع ہے. نہج البلاغہ کے تین حصے ہیں, خطبات ہیں خطبے مولا کے, پھر رسائل ہیں خطوط ہیں مولا کے, اور پھر کلمات قصار. 239 خطبے ہیں, 79 خط ہیں اور 480 اقوال. یہ خط نمبر 53 ہے, مولا نے خط لکھا ہے اور خط کا لکھنے والا جتنا با عظمت ہے خادموں میں سب سے زیادہ مولا کے جو با عظمت خادم ہیں انہیں مولا نے خط لکھا اور خط کا مضمون بتا رہا ہے کہ کسی عام آدمی کو نہیں لکھا. مولا فرما رہے ہیں اس خط میں انصف اللہ, اے مالک اللہ سے انصاف کرنا, اللہ سے عدالت برتنا. توجہ سے سنیے, مولا فرما رہے ہیں اللہ سے بھی عدالت برتنا, اللہ پہ ظلم نہ کرنا. جناب لقمان نے اپنے بیٹے کو قرآن کریم میں فرمایا سورہ لقمان, اللہ نے جناب لقمان نبی نہیں تھے ان کے نام پہ سورہ نازل کیا کہ لا تشرک باللہ, اے میرے لخت جگر یا بنیہ لا تشرک باللہ, اللہ سے کبھی شرک نہ کرنا. ان الشرک لظلم عظیم, بے شک کے شرک اللہ پہ ظلم ہے. مولا امیر فرما رہے ہیں انصف اللہ, اے مالک اللہ سے انصاف کرنا. جناب لقمان نے کہا تھا اللہ پہ ظلم نہ کرنا, مولا امیر فرماتے ہیں اللہ سے انصاف کرنا. اللہ سے انصاف یہ ہے جیسا حق ہے ویسی عبادت کرو, عبادت کر کے جتلاؤ نہیں. میں جانتا ہوں یہ کہنا جملے بہت گران گزریں گے لیکن کئی افراد ہوتے ہیں خاص طور سے مذہبی افراد, برا نہ منائیے گا, مذہبی افراد کی عادت ہوتی ہے نماز پڑھنے کے بعد دیکھنے لگتے ہیں میں نے بھی تہجد پڑھی ہے فرشتہ کیوں نہیں آ رہا, کوئی وحی نہیں آ رہی. عزیزان گرامی یہ عبادت کر کے احسان نہ کریں. امت محمدی میں علی سے بڑا عابد کوئی نہیں. مولا علی نے عبادت کے بعد فرمایا الہی ما عبدنا کا حق کا عبادت, اتنی عبادت کر کے ہزار رکعت پڑھ کے بھی تیرا حق کے عبادت ادا نہیں ہوا. اللہ کو علی اسی لیے سب سے زیادہ پسند ہے. علی
तवज्जो फरमाना है जाने का कि मौला इबादत करने के बाद ये नहीं कहते परवरदिगार देख मैंने तेरी हजार रकत नमाज पढ़ी, मैंने सारे यतीमों में रात में खाना बांटा, बेवाओं की कफालत की है, मेरी हुकूमत में कोई भूखा नहीं सोया। तवज्जो, इतनी इबादत करके, इतनी अदालत राइज करके मौला ने एहसान नहीं जतलाया, इसीलिए अली अली है। अगर मेरे जुमले पहुंच जाए जाने की रामी, मौला अमीद की अजमत इसलिए अल्लाह की नगाहों में इतनी ज्यादा कि अली से बड़ा आबिद कोई नहीं, और इबादत के बाद एक मर्तबा कभी ने कहा मैंने इबादत की है। अजाने ग्रामी जुमलों को सुनिएगा, अनसफिल्लाह, ए मालिक अल्लाह से इंसाफ करना, हक अदा ना कर सके, कोई नहीं कर सकता हम में से, हम गैर मासूम, हमको नहकार है, मौला मासूम है, इस्मत कुबरा के फायद, जहां अंबिया ले मुसलाम सरवर कहना की हदीस सुन लीजिए, मैं जानता हूं मेरा मुश्तरक मजमा, मुझे पूरा एहसास है, शिया सुन्नी दोनों हैं मेरे भाई, मेरे तमाम के तमाम मुंतजमीन भी सब सुन रहे हैं जो हमारे शिया नहीं है, लेकिन सुन रहे, सुन लीजिए सरवर कायनात की हदीस है, अगर मेरा भाई यहया इब्ने ज़करिया, नबी यहया, तमाम अंबिया में हजरत यहया का जोहद मशहूर था, जोहद, जोहद समझते हैं, यानी दुनिया नहीं चाहिए, जितनी भी दुनिया मिली बांट दे, नहीं जनाबे यहया ने कहा मैं दुनिया लूंगा ही नहीं। तवज्जो, दुनिया को देखे, जुमले को सुनिएगा, मेरे जवान, मेरे बच्चे, मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग सब गौर करेंगे, मेरी बहनें, मेरी बेटियां, सबसे मेरी दरखास्त है, जनाबे यहया, जनाबे ज़करिया फरमाते थे, जनाबे ईसा, दोनों जनाबे यहया, जनाबे ईसा खालादत भाई, तो जनाबे ईसा फरमाते थे जब भी मैं यहया को देखता हूं तो लगता है जन्नत है ही नहीं, मुसलसल क्रिया करते रहते थे, आंखों के नीचे जख्म थे, और जनाबे यहया कहते थे जब मैं ईसा को देखता हूं लगता है जहन्नम है ही नहीं। छठे इमाम से पूछा दोनों नबियों में से किसकी रविश आपको ज्यादा पसंद है, यानी सही दोनों है, गलत हो तो नबी ही नहीं, लोग परेशान हैं, दोनों नबी हैं, यहया भी ईसा भी, सादिक अले मोहम्मद से असहाब ने पूछा मौला आपको ईसा यहया में से कौन ज्यादा पसंद, का ईसा, का क्यों, यहया का इतना जोहद था, का ईसा ने गुनहगारों को भी जीना सिखा दिया, जितने भी गुनहगारों मायूस ना होना आ जाओ, जनाबे यहया की रविश बहुत सख्त थी, सिर्फ जाहिद आबिदी अमल कर सकता था। अब सुनिए हदीस, मैंने सरवर कायनात के मुताबिक जो हदीस है जो मौला सरवर कायनात ने फरमाई है मौला अली के मुताबिक, जुमले को सुन लीजिएगा, मैं जानता हूं मेरा मौजू ये इल्मी और दकीक मौजू है, लेकिन आपकी मोहब्बतों की खातिर फिर भी पढ़ रहा हूं, मैं दूसरा साल इसी को पढ़ रहा हूं, तीसरा साल है लेकिन यही मौजू जारी रख रहा हूं। मौला फरमाते, सरवर कायनात फरमाते, अगर यहया इब्ने नबी यहया अलैहिस्सलाम आए और आके मेरे भाई अली को देखे तो रसूल खुदा फरमाते यहया मेरे भाई को सलाम करके कहेगा मेरा जोहद कुछ नहीं था जो अली का, जोहद अमीरुल मोमिनीन। अजाने ग्रामी कुछ ना होना और सब कुछ होके लुटाना, ये सिर्फ मौलाए कायनात का कमाल है। मुश्किल कुशा लकब किसी और को नसीब नहीं हुआ, मैं जुमला कह गया हूं भाई, एक ही मुश्किल कुशा है कायनात में, तवज्जो, अल्लाह ने इसीलिए अली को ही मुश्किल कुशा कहा, इतनी दुनिया अली के कदमों में थी, जोड़ा कुछ नहीं, कपड़े नए नहीं बनाए, लुटा के कोई साहिल अली के दरवाजे से खाली नहीं गया। मैं जानता हूं मेरे ये जुमले बहुत बहुत सख्त हैं, मौला दोबारा सुन लीजिए, फरमाते अनसफिल्लाह, अल्लाह से इंसाफ करना, व अनसफिल नास, लोगों से इंसाफ करना, अदालत को कायम करना, लोगों पे जुल्म ना करना। आज कुछ सब बातें कहूंगा और मुझे पूरा एहसास है मुख्तलिफ यहां पे जहनी फिक्र बच्चे भी मौजूद हैं, जवान भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, हर तबका मौजूद है, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है लेकिन मैं फिर भी पूरा पढ़ूंगा, बहुत माजरत के साथ सब पढ़ूंगा ये मैं आज, तो मेरा थोड़ा सा साथ दे दीजिएगा, जिस मोहब्बत से देख रहे हो उसी मोहब्बत से सुनिएगा सब लोग। अजाने ग्रामी अब इंसाफ क्या है, एक आदमी बादशाह है, उसके पास बेनतहा दौलत है, रियाया के पास कुछ नहीं है,
तो भाई वो बादशाह सलामत है, उनके पास सब कुछ है, वो सदर साहब हैं, वजीर आजम साहब हैं, उनके पास सब कुछ है, पैसा था तभी वजीर आजम साहब बन गए वो। मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर, मैं कुल्ली बात कर रहा हूं। अजारे ग्रामी कोई हुक्मरान बन गया, कोई बादशाह बन गया, पैसा था बन गया, मेरे पास नहीं है, मैं गरीब हूं फकीर हूं। तवज्जो अजीजाने ग्रामी, मौला फरमा रहे हैं अगर कभी कोई हाकिम बन जाए, चाहे बादशाह बने, चाहे सदर बने, चाहे वजीर आजम बने, या चाहे खलीफा, अब बहुत गर्म चलिएगा, किसी कोई भी अपने आप को टाइटल दे लो, जब ओहदे पे आ गए तो समझ लो, जब रियाया को कोई हक दोगे, एहसान न जतलाना, तवज्जो, जब कुछ भी हक दोगे एहसान न जतलाना, अल्लाह ने तुम्हें इन्हीं के लिए दिया था। मैं जानता हूं मेरे जुमले बहुत सख्त होते हैं, लेकिन मैं कहूंगा मौला कायनात पूछा, यानी इतने बगात सब कुछ छिन गया, फिर भी मौला ने सिर्फ से शुरू करके बहुत कुछ बना लिया। मैं कुछ कह गया हूं, बगात दोबारा लगाए मौला ने, फसलें बेइंतहा, लिबास फिर भी वही सादा रहता था। कह गया अली के सादा लिबास क्यों पहनते हैं, पैबंद लगा, इतनी जब आपने दोबारा जायदाद बना ली है। कह ये जायदाद इसलिए नहीं बनाई कि अच्छे कपड़े पहनने लगूं, तवज्जो, मौला फिर भी जौ की रोटी खाते थे। क्या मौला फिर क्यों ऐसा करते हैं, क्या मैं देखता हूं मेरी रियाया में जो सबसे कमजोर है, कभी वो ये ना कहे मेरा इमाम अली था वो खाना खाते थे, मैं फाके से रहता था, पता नहीं मेरे जुमले पहुंच रहे हैं नहीं पहुंच रहे हैं। अदानी ग्रामी अनसफिल्लाह व अनसफिल्नास मिन नफ्सिका, अपने लिए अपने आप से इंसाफ करना, अपने खास लोगों से इंसाफ करना, और अपनी रियाया के कमजोरों से इंसाफ करना। मेरे अब सब जुमले शायद पाकिस्तान के हालात पे फिट हो जाएं, और फिट हो जाएं तो मुझे परवाह नहीं, मैं अगर ये ना पढ़ूं तो मैं अपनी नजरों में गिर जाऊंगा, मुझे परवाह नहीं है कि मेरी हर चीज रिकॉर्ड हो रही है, सारे इदारे सुन रहे हैं, अगर नहीं पढ़ूंगा तो मैं अपने नजरों में गिर जाऊंगा, इसलिए मैं मजबूर हूं मैं पढ़ूं। मैं नहीं चाहता कि मैं आईने के सामने खड़ा हूं और मैं अपने आप को आंखों में आंखें डालने लग गई। अब तुम लोगों को सुनिएगा, अजदाने गिरामी जहां रियाया के पास पीने का पानी ना हो और हुक्मरान के लिए फ्रांस से पानी आता हो, बहुत माजरत अभी मैं और पढ़ने वाला हूं, जहां रियाया के पास पाकिस्तानी फैक्ट्री का लिबास ना हो और हुक्मरान का लिबास जापान से आता हो, जहां रियाया के पास घर में चूल्हा जलाने के लिए सुई गैस ना हो और हुक्मरानों के घर के अंदर 20-20 खाने पक रहे हो, तो क्या इन्होंने सोच लिया कि हमने मरना नहीं? शायद बाज अफराद ने यह सोच लिया मर भी गए तो कब्र में कौन सा अली आ जाएंगे, तुम मरो तो सही। मेरा तबलीगी मौजू है, बहुत से लोग कह रहे थे मौलाना भाई मेरा जो मौजू है उसी को जारी रखूंगा। जाने के लिए रियाया के पास खाने को ना हो और खाने को बकरे के गोश्त के नाम पे कुछ और मिल रहा हो, अब मेंबर की वजह से मैं कुछ जानवरों के नाम भी नहीं ले पाऊंगा। जाने के रामी जहां मौला मीर फरमा रहे हैं ए मालिक अल्लाह से इंसाफ करना, रियाया से इंसाफ करना, खबरदार कहीं ऐसा ना हो एक शेयर तुम्हारे पास हो तुम्हारे रियाया महरूम। मालिक जब जुल्म करोगे तो याद रखना जालिम का अंजाम, हर गुनहगार का अंजाम बुरा होता है लेकिन जालिम को जो अंजाम मिलता है ना वो जल्दी मिलता है। नहीं मैं पहुंचा सकता, मेरे जुमले को बहुत कीजिएगा, जो पहुंच गए उन्हें सलाम है। तवज्जो अजीजाने गिरामी, जालिम
हर एक को जवाल है, गुनाह का हर गुनाह को जवाल। लेकिन मौला फरमाते हैं अल मुल्क यबका माल कुफ्र वला यबका माल ज़ुल्म, काफिर की हुकूमत बाकी रह सकती है, जालिम की नहीं। चाहे वो कलमा गो हो, चाहे हाफिज़े कुरान हो। मैं तो अपनी मजलिस पढ़ रहा हूं भाई, मेरी बातें पहुंच रही हैं भाई। बहुत से लोग होते हैं ना, वो कुछ ना कुछ टाइटल लगा लेते हैं, वो कोई नेक काम कर लेते हैं, उसके बाद फिर अपने आप को बार बार राजी करते रहते हैं, तू ऐसा नहीं है, तू ऐसा नहीं है। बर्तानिया में जुमला कहा जाता है, जो मेरे बच्चे मेरे भाई पहुंच रहे हैं उन्हें सलाम है, बर्तानिया जानते हैं, कॉलोनियल पावर गुजरी है, इस्तेमार गुजरा है, इससे बुढ़ा इस्तेमार कहा जाता है। बर्तानिया में जुमला कहा जाता है, झूठ इतना तकरार करो कि तुम्हें खुद अपने झूठ पर यकीन आ जाए। मेरा जुमला पहुंचा ही, झूठ को इतना दोहराओ कि तुम्हें खुद भी होने लगे। वो कहते थे, एक वजीर आजम था, वो बार बार कहता था इराक में वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन न्यूक्लियर। उसने इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो आखिर में एक रेडियो पे किसी साहब ने, बहुत बड़े साहबी ने प्रोग्राम किया, उन्होंने कहा भाई 2 साल ऑपरेशन हुआ कुछ नहीं मिला। तो कहने लगे क्या वो वजीर आजम साहब झूठ बोल रहे थे, पूरा मुल्क कह रहा है वो झूठे हैं। एक झूठ बोलने पे काफिरों ने वजीर आजम उतार दिया, नहीं है मजमा। बर्तानिया में बसने वाले काफिर हैं, 90% से ज्यादा लोग काफिर, तवज्जो, 90% से ज्यादा आबादी काफिरों की, वजीर आजम को उतार दिया एक झूठ पे। ओ मुसलमानों, कहीं तुम्हें झूठ की आदत तो नहीं हो गई? फासिक वजीर आजम था, एक झूठ बोला। कहा कि भाई आपने ये जितना कुछ किया, तो उसने कहा नहीं मैंने झूठ नहीं बोला था। कहा जब सबने साबित भी कर दिया झूठ है, तो आप फिर भी कह रहे झूठ नहीं बोला आपने। तो एक बहुत बड़े मुफक्किर ने एक रेडियो पे इंटरव्यू दिया, उसने कहा कि मसला ये है कि वजीर आजम साहब ने झूठ इतना दोहराया है, उन्हें अपने झूठ पे खुद ही यकीन हो गया, शायद सच्ची हो। ये आप लोग शायद ना समझे, क्योंकि आपका मुआशरा झूठ से बिल्कुल पाक है। यहां पर तो दाद मिलने वाली नहीं थी। ऐजाने के नामी बदतरीन गुना झूठ, और अगर हुक्मरान झूठा हो। अमीर उमर कहते हैं मालिक खबरदार, रियाया पे जुल्म ना करना है। यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने कहा था, जब किसी शिया ने मौला अली का ये खत उसे भेजा, उसने खत कई मरतबा पढ़ा, कहा मुसलमान हुकूमतों को यूनाइटेड नेशंस की जरूरत नहीं है, उनके पास अली का खत मौजूद है। अदाने के नामी हमें कैसे इमाम के मानने वाले। मौला अमीर ने हुक्मरानों को खबरदार जुल्म न करना रहा। मेरे जुमले को सुन लीजिएगा, बहुत माजरत के साथ सख्त तरीन जुमले कह रहा हूं। अजाने ग्रामीण बहुत से अफराद कहते हैं अगर मौला अली राजी नहीं छे तो मशवरे क्यों देते थे। कुछ लोग पहुंच गए, कुछ लोग कुछ करवा के ही पहुंचे हैं। भाई सारा मजमा पहुंच जाए। बहुत से बड़ा कहते अगर अली राजी नहीं थे मशवरे क्यों देते थे। मौला ने एक उसूल बनाया था, अगर जुल्म होगा अली बोलेंगे। पहुंच गए सलाम, मैं खामोश नहीं बैठूंगा, जुल्म होगा तो मैं बोलूंगा। तवज्जो, जो मेरे भाई पहुंच गए सलाम है। तारीख में जुमला ये है, एक मरतबा हुकूमत ने किसी खातून को संसार करने का हुक्म दे दिया। संसार जानते हैं ना किस गुनाहगार खातून को किया जाता,
जो गुनाह कबीरा की मुर्तकिब हुई हो, हुकूमत ने एक गुनहगार औरत को सजा सुनाई, मौला फौरन अदालत में मस्जिद में आए, क्या ये सजा नहीं हो सकती? क्या याली ये गुनहगार है? मौला ने कहा है, लेकिन बच्चा जो शिकम में है वो गुनहगार है। जब तक बच्चे की विलादत ना हो जाए और ये बच्चे को दूध पिला के इस लायक ना कर दे कि बच्चा जी सके, तब तक सजा नहीं होगी। वो अली जो गुनहगार खातून पे जुल्म ना होने दे। मेरे जुमले पहुंच रहे, मेरे भाई मेरे बच्चे साथ मौजूद हैं। अमीरुल मोमिनीन एक गुनह यानी बदकारा पे भी जुल्म बर्दाश्त नहीं करता। खबरदार, जब तक के बच्चे की विलादत ना हो जाए, ये बच्चे को दूध ना पिला ले। अल्लाह ने कुरान में कहा 2 साल दूध पिलाएगी। कहा लेकिन याली ये बदकारा है। देखिए, अगर खलीफा ने भी अच्छी बात कही है तो पेश करते हैं अपने मेंबर से। एक मरतबा खलीफा वक्त ने कहा या अली बदकारा है, का कुरान करीम में है। का या अली मैंने मुझे कहा कुरान में, मुझे याद नहीं। मौला ने फरमाया हम लहू व फिसाल हूं हो लेने का मेरे 2 साल तक बच्चे को पालेगी, कुरान में है। का परवरदिगारा मुझे वो दिन न दिखा जब अबुल हसन ना हो, मैं हलाक हो जाता अगर अली ना होते। मैं जानता हूं आज बारिश होती रही है, मौसम वैसा नहीं है, लेकिन जिस मोहब्बत से आप सुन रहे हैं, हम कौन कहता खलीफा का जिक्र नहीं करते? जब खलीफा ने खुद फरमा दिया या अबुल हसन, अबुल हसन तो जानते हैं ना, हसन के बाबा, परवरदिगारा मुझे वो दिन ना दिखा जब मैं रहगम अबुल हसन ना हो। उनके चाहने वालों ने फौरन पूछा, हुजूर अबुल हसन ना हो और आप रह जाए क्यों? का ये मुश्किल फैसलों में कौन साथ देगा? मेरे इन फैसलों में कौन मुझे समझाएगा, कौन सिखाएगा? मैं ये गलत फैसले करता रहता हूं और अली आके तशरीह करते रहे 70 मकामात पे। खलीफा वक्त ने दोहराया लौला अली, अगर अली ना होते तो मैं हलाक हो जाता। मौला कायनात इसलिए मशवरा देते हैं कि मौला कहते हैं कि जो कोई भी आ जाए मुझे परवाह नहीं, क्योंकि उम्मत उम्मत मुहम्मदी है। जुमले को सुनिएगा, हाथ जोड़ के पेश कर रहा हूं, कोई तासुब से ना सुने इस हदीस नबवी को, शिया सुन्नी दोनों किताबों में मौजूद है। सरवरे कायनात ने फरमाया था आना वअलीयुन अबावा हाज़िहिल उम्मा, मैं और अली इस उम्मत के बाप हैं। उम्मत औलाद है, नहीं है मजमा, सारी उम्मत कयामत तक आने वाली सारी उम्मत सहाबा समेत, सारे सहाबा ताबेईन तबा ताबेईन मुहद्दिसीन उलमा मुफस्सरीन सारी उम्मत औलाद नबी अली बाप। अभी भी मजमा नहीं है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया वकला रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याह वबिल वालिदैन एहसाना, ओ मुसलमानों अल्लाह की इबादत करना और अपने दोनों बाप कभी ना फरमानी ना करना। अब अगर कोई अली की ना माने उसने नबी की नहीं माने, जो नबी की ना माने वो रजी अल्लाह नहीं हो सकता।
जितना भी आदमी बुजुर्ग हो जाए, जुमले में गौर कर लीजिएगा, सीने में दम नहीं, जितना भी आदमी बुजुर्ग हो जाए, बुजुर्ग हो जाए, जितना भी बुजुर्ग हो जाए, माँ बाप की इताअत वाजिब है, माँ बाप का एहतराम वाजिब है, एहतराम वाजिब है। कोई बूढ़ा भी हो जाए तो बूढ़े पे भी बाप का एहतराम वाजिब है। और अगर किसी जवान को पैगंबर कह दे कि उम्मत का बाप है, तो फिर ये ना कहना कोई बुजुर्ग था अली जवान से, अली जवान हो के भी बाप थे। अल्लाह ने ग्रामीण जनाबे मौला कायनात हर हर मकाम पे जब उम्मत मोहम्मदी में कोई भी गलत फैसला हो तो बोलते थे, ऐसा ना हो कि पैगंबर कहें यानी आप तो मौजूद थे। मैं तो तुमने पेश करता हूं, ए मालिक अनसफिल्ला व अनसफिल्नास, अल्लाह से भी इंसाफ करना, लोगों से भी इंसाफ करना, रियाया से इंसाफ। कभी उनका हक अदा करने के बाद ये ना कहो मैंने एहसान किया, कहो मैंने इंसाफ किया। मेरे जुमले पहुंच रहे हैं? अब हाकिम का काम है, हाकिम का रियाया को अमनो अमान बख्शे, नहीं पहुंचा सकता। ये पढ़ूं मैं सर, भाई मजमे की तवज्जो है कि मेरे साथ, किसका हक है ये? रियाया का हक है कि हाकिम ने इंसाफ दे। दलीलें देता हूं, अब ये सुन लीजिएगा, इसी में मैं सलाम कर दूंगा, अगर मैं मुकम्मल न कर सका तो कल जाने रखूंगा। सरवर कायनात के पास एक बूढ़ी खातून आई, या रसूलल्लाह आपकी मानने वाली, वो एक यहूदी कबीला है, उनका किला है, उनके किले के बाहर मैंने एक, अब आपके जमाने में ठेला कहते हैं, लेकिन जमीन पे एक चादर बिछा रखी थी, बूढ़ी खातून थी, सामान बेच रही थी। उस कबीले के कुछ यहूदी नौजवानों ने मेरे कपड़ों को बांध दिया, मैं बूढ़ी खातून हूं, मेरे कपड़े उतर गए। या रसूल अल्लाह मैं आपकी मानने वाली हूं, मुझे इंसाफ देना। खत लिखा, वो जो कहते हैं अनपढ़ थे, मैंने खत लिखा उन जवानों को मेरे हाथ गिरफ्तार करवा दो जिन्होंने मेरी एक मानने वाली पे जुल्म किया। मैंने क्या बताया कौन थी? गरीब फकीर नादार बूढ़ी खातून जो सड़क के ऊपर सामान बेचती थी, न दुकान थी न ठेला था। कितनी गरीब है? मेरे जो भाई मेरे बुजुर्ग पहुंच रहे उन्हें सलाम, यानी गरीब तरीन मुसलमान मुआशरे की खातून, बूढ़ी खातून आके तुमने कहते या रसूल अल्लाह मैं आपकी मानने वाली हूं, जुल्म हुआ। आपने खत लिखा उन नौजवानों को जिन्होंने इस खातून पर जुल्म किया मेरे हवाले करो। उन्होंने खत लिखा, आप जानते ना यहूदी अमीर तरीन लोग होते, अभी भी दुनिया की इकोनॉमी वही कंट्रोल करते हैं, मदीने की सारी तिजारत उनके पास थी, बड़े बड़े कारोबार उनके पास थे, जमीनें उनके पास थी, फतक वहीं से आया था, खैबर उन्हीं का था, अभी भी सारा मजमा नहीं है, बड़ी बड़ी जायदादों के मालिक थे जो मेरे बुजुर्ग पहुंच रहे हैं। तो उन्होंने लिखा हम अमीर जादे नवाब जादे, जुमले कह गया उस फकीर खातून से माफी मांगेंगे। मोहम्मद पर लिख दो यहूदी का कोई बच्चा भी उस खातून से माफी नहीं मांगे। रसूल खुदा ने दूसरा खत लिखा कहा मैं सच्चा नबी हूं, जो लोग पहुंच रहे हैं उन्हें सलाम, सादिक नबी हूं, सच्चा नबी हूं, जब मैंने कहा है गिरफ्तार करवा दो मेरे हवाले कर दो, मैं झूठ नहीं कह रहा हूं, वो और होंगे जो दिखावे के लिए बयान दे देते होंगे, पता नहीं लोग पहुंच रहे नहीं। खत लिखा दूसरा कहा बाज आ जाओ मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूं, उन मुजरिमों को मेरे हवाले कर दो। उन्होंने खत लिखा नहीं करते आप क्या कर लेंगे? पैगंबर इस्लाम ने तीसरा खत लिखा अब तुम तैयार आ जाओ गिरफ्तार करने, मोहम्मद खुद आ रहा है। उन्हें पता नहीं था साथ अली है। टाइम देखो बेटा,
तवज्जो फरमा रहे हैं कि पैगंबर इस्लाम ने तीसरी वार्निंग दी, उन्हें तहदीद किया, क्या भाई तैयार हो जाओ, मैं खुद सजा आके दूंगा। पूरा वो गजवा सबके जहनों में है। पैगंबर पहुंचे, पैगंबर ने कहा अब मैं यहाँ पे फौज के साथ आ गया। उन्होंने देखा छोटी सी फौज है। अब जो अज़ीज़ाने गिरामी अब्रहा हाथियों पे आया था। हाथी को अरबी में कहते हैं फील, ऊंट को कहते हैं जमल। अभी भी लोग नहीं पहुंच रहे, लोग हाथियों ऊंटों पे सवार होके आते थे डराने। पैगंबर पैदल आए अली के साथ, लोग पहुंच रहे उन्हें सलाम। रानी पैगंबर सलाम आए, उनके उस किले के बाहर खड़े हुए, कौन नौजवानों को मेरे हवाले कर दो जिन्होंने मेरी इस मानने वाली बूढ़ी खातून की तौहीन की। सर उन्होंने कहा नहीं देते अली। तवज्जो, तफसील के लिए वक्त नहीं है, और मेरे सीने में ताकत है कि भाई ये गज़वा बनी कैनका और ये पूरी जो तारीख है उठा के देख लीजिए, 27 गज़वात हैं। पैगंबर सलाम ने कहा सबको जिसे बुलाना है बुला लो, सजा दे के जाऊंगा। वो पैगंबर जो एक बूढ़ी खातून पे जुल्म बर्दाश्त ना करें, तवज्जो, वो खातून कोई आलिमा फाजला नहीं थी, मानने वाली आम सी मोमिना थी, और अगर सैयदा तो निसाइल आलमीन हो। मेरे जुमले पहुंच रहे हैं, तो हबीबे खुदा क्या बर्दाश्त करेंगे? आपने सजा दी, सजा दूंगा। आज तक यहूदी कहते हैं मोहम्मद ने दसियों मरतबा यहूदियों को अली के हाथों पिटवाया। पता नहीं पहुंच रहे हैं, नहीं पहुंच रहे। जालिम जब भी सर उठाएगा तो जालिम का सर तोड़ने के लिए या अली खड़े होंगे या अली के मानने वाले। अभी भी मजमा नहीं है। हर दौर में देख लीजिए 57 इस्लामी ममालिक हैं, 57 बोलने वाले पांच ही हैं, पांचों पंजतन के गुलाम हैं। ज्यादा नहीं है, तवज्जो से सुन लीजिएगा मेरे जुमलों को। अदाने के हमें सरवर कायनात ने सजा दी उन यहूदियों को। एक मरतबा पूरे यहूदियों के तमाम किलों में खबर गई, मोहम्मद से आइंदा टकराने की जरूरत नहीं है, वो जो कहते हैं कर दिखाते हैं। जब हुक्मरान सिर्फ गीदड़ भक्के देते रहे तो फिर एक एक साल तक मुसलमान कभी फिलिस्तीन में, कभी हिंदुस्तान में, कभी कहीं कभी कहीं मारे खाते रहते, क्योंकि जालिम को पता होता है ये 2 अरब हैं। एक कतरा समंदर से निकाल लीजिए, एक पत्ते को गीला नहीं कर सकता, लेकिन उसी कतरे को दोबारा समंदर में डाल दीजिए, सुनामी लाएगा, पूरा शहर ले जाएगा। मुसलमान सुनामी नहीं है, पत्रे हैं, 2 अरब पत्रे। क्यों? क्योंकि लीडरशिप खाइन है। मेरे जुमले बुरे तो नहीं लग रहे हैं? ये मुसलमान बेगैरत नहीं, हुक्मरान बेगैरत है। आज भी तुम हमें आवाज दोगे यहां गैरतमंद बैठे हैं, हुसैन को मानने वाला बेगैरत होता ही नहीं है। पहुंच रहे हैं? हम जाने के नामी मुमकिन नहीं है कि कोई मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का मानने वाला और उसमें गैरत ना हो। हम आज तक मौला सज्जाद की गैरत की वजह से रोते हैं। मैं कल जारी रखूंगा, मुझसे बरादरान ने कहा कि मोमिनीन ने कहा कि जिस तरह से कल तफसील से मसाए पढ़े थे, हर शक में तफसील से ही पढ़िएगा। अल्लाह ने गिरामी हम मौला सज्जाद से पूछा, मौला शहादत तो आपकी मीरास है, आप क्यों इतना कितिया करते हैं? तो आपने फरमाया मिलहाल शहादत हमारी मीरास है, लेकिन माओ बहनों पुत्रियों और बेटियों के साथ दरबारों में जाना
बाजारों में जाना, रस्सियों और चादरों के बगैर ये हमारी मीरास नहीं है। मिनहाज ने सवाल किया, सबसे सख्त वक्त कहाँ आया? हमारा ने फरमाया अशाम अशाम अशाम। बोला बाजार तो कूफे में भी था, तो फरमाया कूफे का बाज सजाया नहीं गया था। आज दो मुहर्रम गुजर गई, आप जानते हैं ना हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का काफिला दो मुहर्रम को कर्बला पहुंचा और सामना किससे हुआ है? हजरत हुर इब्ने यजीद रिहाई से, जो 1000 के लश्कर के साथ थे। दूर से किसी ने कहा सामने नखलुस्तान है, क्योंकि उनके साथ परचम थे। तो मौला ने कहा नहीं, और से देखो, ये नखलुस्तान नहीं है, सहरा है। तो उसने कहा नहीं, काफिला आ रहा। हजरत अब्बास फौरन तैयार हो गए जंग के लिए। कहा मौला क्या हुक्म है आपका? कहा नहीं अब्बास, अभी जंग की जरूरत नहीं है। जैसे ही आए तो सबकी जबानें लटक रही थी, किसी से बात नहीं हो रही थी। हुसैन साकी कौसर के बेटे हैं, अली के बेटे से दुश्मनों की प्यास बर्दाश्त नहीं हुई। एक मरतबा आवाजी, अब्बास ये सब प्यासे हैं, सैराब कर रहे हैं। सक्काए सकीना ने ये नहीं कहा मौला पानी अपनों के लिए। जनाबे अब्बास ने मशीदों के मुंह खोल दिए। अगर देख सके तो देखिएगा, एक आदमी जो आखिरी आदमी था ना उस 1000 लश्कर का, वो कहता है मुझ में इतनी ताकत भी नहीं थी कि अपनी ऊँटनी को बिठा सकूं। कहा मैंने अपनी आंखों से देखा हुसैन इब्न अली मसनद से उठे, मेरी ऊँटनी की निहार को पकड़ा, ऊँटनी को बिठा के कहा अब्बास इसे भी पानी पिला दो, पानी पिला दो, इस वक्त हमारा मेहमान। जनाबे अब्बास ने सबको सैराब किया। इतने में नमाज का वक्त हो गया, जोहर का वक्त हुआ। मौला हुसैन ने आवाज, बोल तू अपने लश्कर के साथ वहां नमाज पढ़ ले, मैं अपने इंसान के साथ यहां नमाज पढ़ लेता हूं। हुर ने कहा रसूल का नवासा हो और हम अलग नमाज पढ़ें, हम आगे के पीछे नमाज पढ़ेंगे। मौला ने नमाज पढ़ाई, जैसे ही रोजना पे सवार हुए हुर तेजी से आगे बढ़ा, घोड़े के लगाम में हाथ डाला। कहा हुसैन मैं जाने नहीं दूंगा, मुझे उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने गिरफ्तार करने भेजा। हुसैन इतने करीम है, ये नहीं कहा मैंने अभी तुझे पानी पिलाया था, तूने अभी मेरे पीछे नमाज पढ़ी है। एक मरतबा फरजंदे ज़हरा ने क्यों ना कहा फ़क़लत तो उम्मुक, तेरी माँ तेरे गम में बैठी। सब उलमा कहते हैं कि मौला अपने इल्मे इमामत से जानते थे होर शुहदाए कर्बला में मेरा साथ देगा, फिर क्यों कहा तेरी माँ तेरे गम में बैठी? तमाम उलमा ने लिखा मौला ने होर को सोचने पर मजबूर किया। अगर देख सके हाथ जोड़ के घरों में तो देखेगा, मैं तफसील से मसाला पढ़ूंगा। क्या किया जनाबे हुर ने, निजामे फरस में हाथ डाल रखा, जैसे ही मौला हुसैन ने कहा ना कुछ तबदना से फकलत को तेरी माँ तेरे गम में बैठी, जनाबे हुर ने कुछ कहना चाहा फिर रुक गए। कहा हुसैन अगर इराक में, पूरे इराक में कोई और मेरी माँ का नाम लेता तो मैं यही जुमला पलटा देता, लेकिन हुसैन मैं मजबूर, आपकी माँ फातिमा। मौला हुसैन ने क्या सोचने पे मजबूर किया और सोच किस पे हाथ उठाने लगा? ये हुसैन फातिमा का लाल। दो मुहर्रम को हजरत हुर ने सोचना शुरू किया और किस पे हाथ उठाएगा, किस पे तीर चलाएगा, किसे नेजा मारेगा? ये हुसैन, ये अली अकबर, वो अली असगर, ये बीबियां, ये फातिमा की नस्ल है। कैसे ये जुमले पहुंचाऊं आपका? 9 मुहर्रम को शिया सुन्नी मकबल में सबने लिखा है, तबरी तक ने लिखा। एक मरतबा हुर आए, हजरत हुर कहां उमर साद के पास, ए उमर साद
मुझे इतना बता दे क्या कल वाकई जंग होगी? उमर साहब ने जुमला कहा, और ऐसी जंग होगी हम इनके सर कलम कर देंगे, हाथों को काट देंगे, इनके लाशों पे घोड़े दौड़ा देंगे। जनाबे हो के हाथ पांव कांपने लगे। खैमे से बाहर निकले, एक आदमी ने पूछा, हो अगर कोई पूछता ना लश्कर यजीद में सबसे बहादुर कौन है तो हम आपका नाम लेते, आप 72 से डर गए। और डरने की जरूरत नहीं है, ये भूखे प्यासे हैं, इनके पास पानी नहीं है पीने को, इस गर्मी में भी इनके बच्चे तक प्यासे हैं। जनाबे हुर के आंसू बहने लगे, कहा मैं 72 से नहीं फातिमा तो जहरा से बहुत डरता हूं, मुझे फातिमा की बदुआ नहीं चाहिए, मैं जनाबे सैयदा से बहुत डरता हूं। ये सैयदा के छोटे छोटे पोते पोतियां आवाजें दे रहे, आज आता हाय प्यास, हाय प्यास, हाथ जोड़ के कह रहा हूं अगर देख सके देखिएगा, नहीं तो आंखें बंद करके करबला चली। जनाबे हुर ने एक आदमी को देखा अपने घोड़े को ले जा रहा है फरात पे, बेआपी ने कहा तफसील से पढ़िए। तो जनाबे हुर ने एक मरतबा सवाल किया, कहां जा रहे हो? उसने कहा, हुर देखते नहीं गर्मी कितनी ज्यादा है, मैं अपने घोड़े को पानी पिलाने जा रहा हूं। जनाबे हुर ने रोक के कहा, जानवर तो पानी पी रहे हैं और आले रसूल प्यासी है। अचानक किसी बच्चे की आवाज आई, आल आता, जनाबे हुर का बदन कांपने लगा। बस एक मतलब जनाबे हुर चले, बेटे ने आवाज दी अली बिन हुर ने, बाबा कहां जा रहे? कहा बेटा मैं जहन्नम से निकल के जन्नत में जा रहा हूं। कहा बाबा जन्नत कहां है? कहा बेटा जन्नत हुसैन के पास है। कहा बाबा फिर मुझे भी साथ ले चलिए। कहा बेटा चलो। भाई आया, बाजुलमा ने लिखा चार लोग जनाबे हुर और इनके साथ तीन अफराद गए, वो ना सब साथ चले। कहा चलो मेरे साथ। हुसैन अपने लिए की बात कहा, हमें चले माफी मांगते हैं, तौबा करते हैं। जब जाने लगे ना तो एक मरतब आवाज दी, बेटा मेरे हाथों को बांध दे। कहा बाबा क्यों? कहा इन हाथों ने हुसैन की सवारी के लगाम में हाथ डाला था, गुनहगार हाथ है ये, मुजरिम हाथ है। बेटे ने हाथ बांधे, फिर देखेगा मेरी तरफ, बेटा मेरी आंखों पर पट्टी बांध दे। बाबा क्यों? कहा मैंने इन आंखों से हुसैन को देखा था, ये आंखें मुजरिम है। फिर एक मरतबा जनाबे हुर रोने लगे, कहा जब मैंने हुसैन से ऊंची आवाज से कलाम किया था ना तो हुसैन ने कहा लय्यन कलाम का यश है, और आराम से बात कर, तू अकेला है मेरे साथ मेरी बहन है। ज़ैनब और उम्मे कुलसूम ने कभी किसी को मुझसे ऊंची आवाज से बात करते नहीं सुना, मेरी बहनों की बदुआ ना ले यही उजड़ जाएगा। एक मरतबा जनाबे हुर रोते हुए चले, बस भाई पढ़ूंगा सारे मसाइब को। जैसे जनाबे हुर चले ना, जनाबे सैयद शहदा ने आवाज दी, अब्बास हमारा मेहमान आ रहा है, आप खुद इस्तकबाल के लिए जाएं। आप सब जानते हैं ना लश्कर यजीद पे हजरत अब्बास का बहुत रोब था, मौला अब्बास के नाम से सिपाही कांपते थे, हमें अब्बास से लड़ना पड़ेगा। जनाबे हुर के कानों में आवाज आई, कोई चल रहा है। जनाबे अब्बास बहुत कदावर थे, जब चलने लगे ना बाबा, जनाबे हुर ने बेटे से पूछा, बेटा कौन आ रहा है? कहा बाबा अब्बास इब्ने अली आ रहा है। कहा बेटा अब्बास इब्ने अली से कहो हम लड़ने नहीं तौबा करने आ रहे हैं। जनाबे हुर के बेटे ने कहा ए अब्बास इब्ने अली मेरे बाबा तौबा के लिए आ रहा है। जनाबे अब्बास ने आवाज दी, हुर में इस्तकबाल के लिए आ रहा है, सलाम उस हुर पे जिसका इस्तकबाल अब्बास करेंगे। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। बस भाई 5 से 7 मिनट की दस जहमत दूंगा, ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट। एक मरतबा जनाबे हुर पहुंचे, जनाबे अब्बास ने बाजू पकड़ा, आए और लाए, कहा हुर पट्टी खोली, आंखें खोलो, सामने मौला हुसैन, अब जरूर देखिएगा मेरी तरफ। जैसे ही हाथों की रस्सियां खुली, आंखों की पट्टी, जनाबे हुर ने आंखों में आंखें नहीं डाली, अपने आप को कदमों में गिराए, पांव को चूम के एक सवाल किया, या हुसैन हल्ली मिन तौबा, क्या मुझ जैसे की भी तौबा कबूल हो सकती है? जनाबे हुर समझ गए थे तौबा का वक्त गुजर गया, मैं जहन्नमी हूं। मौला हुसैन ने दोनों बाजू पकड़े, हुर को उठा के सीने से लगाया, और जा तुझे मैंने माफ किया, और मेरी माँ फातिमा ने माफ किया,
और मेरे बाबा अली ने तुझे माफ किया, और मेरे नाना रसूल खुदा ने माफ किया, और मेरे अल्लाह ने आपको माफ कर दिया। जनाबे हुर रोने लगे। कहा फजर का वक्त था, फजर के बाद आए थे। कहा हुसैन अगर आपने वाकई दिल से माफ कर दिया है ना, तो मेरी एक दरख्वास्त है, एक मरतबा मुझे अपनी बहनों से माफी मांग कर। आपने मुझसे कहा था आराम से बात कर, मैंने आपकी बहनों को रुलाया था, मैं माफी मांगना चाहता हूं। मौलाना हुसैन ने आमदे अब्बास जैनब के खेमे के बाहर हुर को ले जाओ ये माफी मांगने। जनाब हुर ने सिरा पहन रखी थी, खौल पहन रखा था, घोड़े पे सवार हुए और बुलंद आवाज से एक मरतबा आवा, ए इस्मत तथीर की परवरदा बीवियो, ए नबी की नवासियो, ए फातिमा की बेटियो, ए अली जादियो, मैं आपका मुजरिम हूं, मुझे माफ कर दीजिए। अगर देख सके तो देखिएगा जुमला कहा। जनाब हुर रोने लगे, कहा रोजे कयामत अपनी माँ फातिमा से मेरी शिकायत ना कीजिएगा। एक मरतबा सब बीवियों के रोने की आवाज आई। जनाब हुर ने अपने आप को घोड़े से गिराया, सर से खौल उतारा, सर में मट्टी डालने लगे, सर पे मातम करने लगे और जुमला कहा, हुर तूने दूसरी मरतबा फातिमा की बेटियों को रुलाया। बहुत रोए। अंदर से जनाब जैनब की आवाज आई, हुर रोजे कयामत मैं अपनी माँ फातिमा तो जहरा की खिदमत में कहूंगी अम्मा हुर को माफ कर दे, हुर ने तौबा करनी थी। अजरको मिलना, अजरको मिलना। बस भाई अभी मसाया खत्म नहीं हुआ, दो से चार मिनट की जहमत दूंगा। मेरा आपसे वादा है हर आंख में आंसू आने का, कोई आंख ऐसी नहीं होगी जिसमें आंसू ना आए। जनाबे हुर ने एक मरतबा का, मौला मुझे इजाजत दीजिए, सबसे पहले मैं जंग पे जाना चाहता हूं। मौला हुसैन ने फरमाया, हुर आप हमारे मेहमान हैं, लेकिन हुर हम मेहमान नमाजी नहीं कर सकते, पानी नहीं है। जनाबे हुर दोबारा रोने लगे, कहा मौला अब पानी की बात ना कीजिएगा। मौला मुझे इजाजत दे दीजिए, मैं जंग पे जाना चाहता हूं। मौला हुसैन ने एक मरतबा फरमाया, हुर आपको इजाजत है। जनाब हुर के जवान बेटे ने कहा, बाबा पहले मुझे जाने दीजिए, आपसे पहले मैं जाना चाहता हूं। जनाब हुर ने एक मरतबा बेटे को देखा, जानते हैं ना जवान बेटे पे बड़ा बाप को नाज और मोहब्बत होती है। फरमाया बेटा चले जाइए, आप पहले चले जाइए, ऐसा ना हो कि मुझे मरता देखें आप हुसैन का साथ छोड़ दें। जनाब हुर का बेटा ताजा दम आया था, पानी पी के आया था ना, हमला किया, सबसे लड़ने लगा, लेकिन वहां पूरी फौज थी, बेटा अकेला था। एक मलून ने जनाब हुर के बेटे के सर में गुर्द मारा, जैसे गुर्द लगा ना बेटे ने आवाज दी, बाबा मेरी मदद को आइए, मैं घोड़े से गिर गया। जनाब हुर ने सुना ना मेरा बेटा गिर गया, अपने घोड़े को रेड लगाई, तेजी से आगे बढ़े। जैसे ही बेटे के लाशे में पहुंचे, देखा मौला हुसैन पहले से मौजूद। मौला ने हुर के बेटे का सर जानू पे रखा और प्यार कर रहे हैं। जनाबे हुर ने कहा, मौला आपने जहमत क्यों की, मेरा बेटा था, मैं लाशा उठा लेता। मौला ये गुलाम ज्यादा, मौला आप सैयद व सरदार, मौला हट जाइए, मैं लाशा उठा लूंगा। मौला आप प्यासे हैं, लाशा नहीं उठेगा, मैं बेटे का लाशा उठा लूंगा, मुझ में ताकत है, हाथ जोड़ के कह रहा हूं मेरी तरफ देखिएगा सब। मौला हुसैन ने सीने पे हाथ रखा, हुर हट जाइए। कहा मौला मैं लाशा उठा सकता हूं? मौला ने कहा, हुर बूढ़े बाप जवान बेटे का मामला, आपके बेटे का लाशा मैं उठाऊंगा। मौला ने लाशा उठाया जनाब हुर के बेटे का, खैमों में ले आ। लेकिन जब जोहर के बाद जनाब अली अकबर को बरछी लगी, जमीन पे आए तो कोई कहने वाला नहीं था, हुसैन बूढ़े बाप जवान बेटे का मामला, रुक जाइए, हम लाशा उठाएंगे।